दोस्तों स्वागत है फिर से हमारे एक न्यू ब्लॉग में। दोस्तों देख सकते हैं हम अभी बैठे हैं रेलवे ट्रैक पे और हमारे साथ हमारे बड़े भाई भी बैठे हुए हैं और हम लोग फुल एंजॉय कर रहे हैं भाई। तो मैं आपको दिखाऊं, अभी तो ट्रेन बिल्कुल शांत है, अभी कोई ट्रेन नहीं आ रहा है क्योंकि हम लोग ऐसे नहीं बैठते भाई, क्योंकि यहाँ अलाउ नहीं बैठना। तो मैं चलता हूँ अभी इस ट्रैक से गुजरते हुए जाएंगे उधर सामने। और भाई तो फाइनली पहुँच चुके हैं हम और आपको दिखाते हैं, काफ़ी पानी भरा हुआ है भाई। ये पीछे हमारे खेतों की तरफ रास्ता जाता है। पहले हम इस ट्रैक से ऊपर से जाते थे, यहाँ रास्ता बना हुआ था और अब क्या है, इसको अंडरग्राउंड कर दिया गया है। अब आप देख सकते हैं कि इसके अंदर से हम लोग कैसे जाएंगे जब तक इसका पानी की कोई व्यवस्था नहीं होगी निकलने की। दोस्तों